हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजित स्कैन कोड में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे पास आज एक सेल गाड़ी है। ये पेट्रोल वर्जन 2016 मॉडल है। इस गाड़ी में जो बेसिकली प्रॉब्लम है, गाड़ी मिसिंग कर रही है। अब मिसिंग ऐसे कर रही है, इसमें कुछ देर चलने के बाद है ना, इंजन चेक लाइट ब्लिंकिंग करने लग जा रही है और गाड़ी एकदम बढ़िया वाली मिसिंग कर रही है। तो जो प्रॉब्लम है आपको मैं दिखाऊँगा। बन रही है हमारे वीडियो के साथ में। दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दिया करें, ताकि जल्दी से जल्दी हम और अच्छे से अच्छे वीडियो बनाओ इससे। तो चलिए टॉपिक और चलते हैं, दिखाता हूँ। भाई गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा। मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। देख रहे हो, गाड़ी स्टार्ट है। यहाँ पे आरपीएम से उठने लग रहा है। आपको दिखा देता हूँ, देखिए। अब ये चेक लाइट दिख रहे हैं ना आपको, ये ब्लिंकिंग करेगा थोड़ी देर के बाद में। दोस्तों, अगर अभी कर गया तो ठीक है, थोड़ा गर्म होने के बाद करता है, जैसे 4-5 मिनट चलने के बाद में। नहीं तो जब करेगा तो डायरेक्ट दिखाऊंगा, क्योंकि वीडियो बड़ी हो जाएंगे, फिर आप लोग देख ना पाते वीडियो को। चलिए, जब ब्लिंकिंग करने लग जाएगा ना चेक लाइट, ये चस बंद करने लग जाएगा, जब दिखाऊंगा मैं आपको। देखिए, आप देख रहे हैं ना, इंजन चेक लाइट ब्लिंकिंग करने लग गया यहाँ पे। अब गाड़ी मिसिंग कर रहा है। अब आपको इंजन कंपार्टमेंट में चल के दिखाता हूँ मैं आपको, उसकी कंडीशन कैसा है। दोस्तों, आज वीडियो है ना, बाहर बना रहे गली के साइड में, शॉप में नहीं हूँ फिलहाल, गाड़ी लगी है शॉप में। देखिए, मैंने चेक भी किया था इसको, देख रहे हो क्लियर। आपको यहाँ पे नहीं हो पा रहा है ना, यहाँ पे देखिए कैसे वाइब्रेट सा ऐसे कर रहा है, पूरा वाइब्रेट कर रहा है इंजन। क्लियर हो रहा होगा, यहाँ पे कंप्लीट हो गया। जो प्रॉब्लम है यही है। अब इसको मैं स्कैन करते फिर मैं दिखाता हूँ जिसमें क्या दिखा रहा है कोड, फिर आगे दिखाऊंगा। DTC डिस्प्ले, मतलब DTC में जाएंगे हम। यहाँ पे देगा कोड, देखिए दे दिया P0443 इवोपरेटिव इमिशन प्रोक सोलोनाइड इंजन मिसफायर डिटेक्टेड शॉर्ट टू बैटरी। क्लियर हो गया है ना। P0300 दे रहा है, P0301 सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्टेड शॉर्ट टू बैटरी। दोस्तों, यहाँ पे क्लियर सोचने वाली बात है, शॉर्ट टू बैटरी। देख रहे हैं ना, P0301 और सॉरी एक सिलेंडर 1 मिसफायर डिटेक्टेड शॉर्ट टू बैटरी। यानी कि कहने का मतलब ये है, जो इसकी करंट है ना, बैटरी के साथ शॉर्ट हो जा रहा है। मतलब करंट है ना, जो बॉडी के साथ शॉर्ट हो रहा है। बात समझ रहे हो ना, इसकी तो डिफिनेशन यही हुआ ना। शॉर्ट टू कभी ग्राउंड भी आ जा रहा है, शॉर्ट टू बैटरी भी आ जा रहा है। तो ग्राउंड आ रहा है तो इसका मतलब है कि जो करंट है ना, जो स्पार्क प्लग का करंट है, ये बॉडी के साथ शॉर्ट हो रहा है। हम चेक करते हैं कि इसमें हमें क्या मिलता है, फिर मैं आगे आपको दिखाऊंगा। वन का मिसफायर, मतलब इस सिलेंडर का मिसफायर दिखा रहा है। क्या दिखा रहा है? शॉर्ट टू बैटरी। तो जो करंट इसमें से निकल रहा है ना, वो बैटरी के साथ शॉर्ट हो रहा है, मतलब कि ये ग्राउंड के साथ शॉर्ट हो जा रहा है। इसी डिफिनेशन यही हुआ। अब इसको चेक क्या करने वाला है, यहाँ पे हम चेक करेंगे आरपीएम ड्रॉप टेस्ट। आरपीएम ड्रॉप टेस्ट कैसे होगा? जैसे हम यहाँ से कॉइल का लीडर निकालेंगे, वहाँ पे जैसे इंजन बंद होने के आएगा तो वो सिलेंडर हमारा काम कर रहा है। क्लियर हो गया ना आपको। फिर इसको निकालेंगे, जैसे इंजन बंद होने का आ रहा है तो सिलेंडर काम कर रहा है। अगर बंद होने का नहीं आ रहा था बट वो सिलेंडर काम नहीं कर रहा है, तो इसको बोलते हैं आरपीएम ड्रॉप टेस्ट। तो चलिए, अब एक एक करके अब स्टेप गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। फिर मैं इसकी कॉइल को एक एक करके कॉइल लीड निकालूंगा। यहाँ से चेक भी हो जाएगा कि करंट इससे आ रहा है कि नहीं, और यहाँ से पता भी हो जाएगा कि ये सिलेंडर काम कर रहा है कि नहीं। चलिए, मैं आपको क्लियर कराऊंगा। थोड़ा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। प्रॉब्लम तो मैंने ढूंढा था, बट आपको थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। गाड़ी स्टार्ट करते क्योंकि नॉइज़ ज़्यादा होगा तो बट वहाँ पर क्लियर नहीं हो पाएगा। फिर भी मैं कोशिश करवाऊँगा पूरा। चलिए आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ। देखिए, यहाँ पे 1 नंबर सिलेंडर का है, 2 नंबर है, 3 नंबर है, 4 नंबर है। यहाँ पे क्लियर नहीं हो पा रहा होगा। देखिए नंबर देख रहे हो ना, ये 2 है और ये 1 है, ये इधर ये 4 है और 3 है। क्लियर हो गया ना। ये 1 2 3 4 ऐसे नंबर है। तो अभी करके चेक करके दिखाता हूँ मैं इसको आपको। देखिएगा यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग हो रहा है ना, क्लियर आवाज़ होता होगा आपको। और ये देखिए इंजन की कंपन ज़्यादा हो गया ना। देखिए आवाज़ क्लियर हो गया ना आपको। यहाँ पे स्पार्किंग की आवाज़ और स्पार्किंग देख लीजिएगा आप, क्लियर हो गया ना आपको। देखिए यहाँ पे हो रहा है ना क्लियर, कंटिन्यू। तो अब इसको हम लगाते हैं, तो सॉरी बंद करना पड़ेगा। जैसे कि आपने देखा, इस सिलेंडर में स्पार्किंग हो रहा है। अब मतलब कि करंट यहाँ से बाहर निकल रहा है, और जैसे हम निकाले थे वहाँ पे आरपीएम कम हो रहा है, मतलब कि इंजन मिसिंग करने लग रही है। तो इसे कंफर्म हो गया कि हमारा सिलेंडर ओके है।
अब देखिएगा जैसे इसको निकालूंगा ना, इसमें कोई रिस्पॉन्स नहीं दिखा रहा है, इसमें करंट भी नहीं निकल रहा है इससे, और कोई इसमें रिस्पॉन्स इंजन में नहीं दिखा रहा है। गाड़ी के स्टार्ट कर लो दोस्तों मैं, क्योंकि मैं अभी अकेला हूँ यहाँ पे। देखिए गाड़ी स्टार्ट है, और मैं आपको अब 1 नंबर सिलेंडर जो बताया था ना, अब 1 नंबर सिलेंडर देखिए, यहाँ पे नंबर लिखा है ना, ये सॉरी यहाँ पे नंबर लिखा है, 1 नंबर देखिएगा। देखिए इंजन में कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, न इससे कोई करंट निकल रहा है, देख रहे हो आप, ये देखिए, देखिए कोई टक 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 की आवाज़ कुछ ना आ रही है इसमें से, क्लियर हो गया होगा आपको। यानी कि सिलेंडर हमारा ख़राब है, ये काम ही नहीं कर रहा है। देखिए यहाँ पे स्टार भी लगा के दिखा देता हूँ, क्योंकि आप कहोगे कि नहीं, क्योंकि उस पर तो मैं दिखा नहीं सकता। देखिए यहाँ पे देख रहे हो कोई करंट नहीं आ पा रहा है। अब मैं आपको दूसरा एक और निकाल के दिखा देता हूँ इसमें का, देखिएगा क्लियर हो गया। देखिए कितना स्पार्किंग कर रहा है ना, लेकिन जैसे हम इसके 1 नंबर वाले को निकाल रहे हैं ना, तो इसमें कोई रिस्पांस नहीं हो रहा है, ना करंटे आ रहा है ना कुछ हो रहा है। देखिएगा, देखिए आपके सामने है, चेक क्लियर हो गया आपको, यहाँ पे क्लियर रुका होगा। देखिए तो जो प्रॉब्लम मिला हमें स्क्वायर में मिला, स्क्वायर दोस्तों आज 2 दिन हो गया हमने इसको ऑर्डर किया था, तो ऑर्डर पे आ गया सामान है डेल्फी कंपनी का, जिस कंपनी के इसमें लगा है ना कॉयल, इग्निशन कॉयल, उसी कंपनी का है इग्निशन कॉयल, इसको हम आम भाषा में कॉयल कॉयल बोल देते हैं, समझ रहे हो ना। अब इसको हम इसके अंदर इंस्टॉल करते हैं, फिर मैं आपको दिखाऊंगा, हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। देख रहे हो आप, देखिए हमने इसको खोल लिया यहाँ पे, ये पुराने वाला है अपना। अब मैं इंस्टॉल करता हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा। अब हमने नए वाला आप इंस्टॉल कर दिया, देख रहे हो आप, और ये पुराना वाला है। आप कंपनी दिखा दो, जिस कंपनी का उसी कंपनी को डाला। देखिए देख रहे हो ना, डेल्फी कंपनी का है, इसकी पार्ट नंबर है यहाँ पे, इसकी डेल्फी कंपनी है, तो डेल्फी कंपनी का हमने डाला। अब गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। देखे थे आपने 1 नंबर जो कॉयल है, इसमें एक करंट नहीं आ रहा था, अब इसमें करंट भी आएगा, चेक करवाऊंगा आपको फिर से। अब देखिएगा मशीन भी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि वाइब्रेशन है ना दोस्तों, कैमरा में क्लियर नहीं हो पा रहा, मैंने देखा था, तो बट इसको मैं चेक करवाऊँगा आपको। चलिए गाड़ी को स्टार्ट कर रहा हूँ मैं अभी। देखिए गाड़ी स्टार्ट है, चेक लाइट है, तो अभी तो क्लियर जब करूँगा फॉल्ट कोड तो चला जाएगा, तो सब आप जानते ही हो। देख रहे हो गाड़ी स्टार्ट है, चलिए आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे क्लियर होता होगा, देखिए कैसे वाइब्रेशन कर रहा था, बट अभी वाइब्रेशन नहीं कर रहा है 1% भी। आपको दिखाता हूँ यहाँ पे कि 1 नंबर जो कॉयल था इसमें सप्लाई नहीं आ रहा था, अब यहाँ पे देखिएगा सप्लाई में आ रहा है, मतलब कि करंट नहीं आ रहा था। देखिएगा, देख रहे हो, क्लियर हो गया आपको। मेरे दोस्तों हाथ में मेरे मार दिया, इसको मैं बंद करके फिर दिखाता हूँ। सॉरी दोस्तों, थोड़ा पिलास पकड़ते समय ना मेरा हाथ यहाँ पे चला गया था, इसलिए मेरे हाथ पे आ गया था करंट। तो देखे थे आपने 1 नंबर है जो इसमें करंट आने लग गया, पहले करंट इसमें नहीं आ रहा था, बट जो प्रॉब्लम था इसी कॉयल में ही था। तो एक बार और चेक करवा दूँ आपको, क्योंकि उस समय हाथ पे लग गया था सब करंट हमारी। ऐसे यहाँ पे तो ग्लव्स पहनना चाहिए, बट हम तो ऐसे ही कर लेते हैं देसी भाषा में काम। तो देखिएगा फिर से एक बार क्लियर करवा दिया आपको। देख रहे हो, क्लियर हो गया, आ रहा है ना 1 नंबर में। तो देखिए मशीन भी हमारी दूर होगी। जो प्रॉब्लम तो कॉयल में नया है दिवाली, ये हमारे हाथ में जो पुराना कॉयल है। तो दोस्तों बहुत मेहनत करती है वीडियो करने के लिए, क्योंकि आप देखें काम इतने बड़े, फिर भी बड़े काम छोड़ छोड़ के हम वीडियो बना रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि आप सब्सक्राइब चैनल में कर दिया करें, सपोर्ट किया करें, क्योंकि सपोर्ट की ज़रूरी है हमें भी, कि जैसे आप लोग सपोर्ट करेंगे वैसे एक से एक वीडियो बनाऊँगा, जैसे जैसे हमारे पास प्रॉब्लम आएगी वैसे बनाऊँगा। ऐसा नहीं कि लेक्चर का कोई सा बना दूँ मैं। अब तो मैंने बता रखी वीडियो में, कोई सी प्रॉब्लम है अपने तरफ से कोशिश करेंगे 100% देने को, मतलब सही करने को। तो कोड क्लियर करेंगे, कोड चला जाएगा, चेक लाइट भी चला जाएगा। चलिए करके दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे कि आपने देखा इस प्रॉब्लम का हमने कैसे सॉर्ट आउट किया है। दोस्तों अगर कोई भी प्रॉब्लम आए ना, तो उसको चेक करने में थोड़ा टाइम तो लगता है, बट एग्जैक्ट जो प्रॉब्लम मिल जाता है ना तो सही होता है। ऐसा नहीं कि हम इसके अंदर क्या क्या चेक कर दे, फिर पता चेंज कर दे, फिर पता लगे जी इसमें प्रॉब्लम है। ऐसा नहीं कि चेक करने में थोड़ा टाइम लगता है। ऐसा नहीं कि हम 5 मिनट में चेक कर लेते हैं, सारी चीज़ें 5 मिनट चेक ना होते, टाइम भी लग जाते हैं इन चीज़ों में। तो ये तो कुछ खास प्रॉब्लम नहीं थी, बट बहुत सारे प्रॉब्लम ऐसे आते हैं
तो वीडियो को पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन दबा दें, ताकि दोस्तों अगर आप लोग ये कमेंट भी ना करते, कमेंट भी कर दिया करो, ताकि इससे हमें पता भी तो लगना चाहिए कि हम क्या गलती कर रहे हैं, क्या सही कर रहे हैं। इससे तो पता लगना चाहिए ना कि हमारे वीडियो के परफॉर्मेंस कैसा है, हम सही बता रहे हैं कि गलत बता रहे लोगों तो मैसेज चल रही है, ताकि हम अपने अंदर भी सुधार लाएँ। तो फिर मिलते हुए अगली वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू सो मच।